So good morning students, bete, let's continue with exercise 13.3. So fifth question we were doing, yes, we have done yesterday. In fifth question we have found the length, curved surface area of the cone is equal to L into B. तो जो हमारा curved surface area था उसके साथ हमने ब्रेड को डिवाइड कर दिया था, हमारे पास आ गया था लेंथ, राइट. Then the last step was extra length is 20 centimeter, that is 0.2 meter. So the total length was this length plus 0.2 centimeter. Sorry, is it okay? हाँ जी, किसका IRL? ये बेटा कल जो क्वेश्चन कर रहे थे ना उसका, वो कह रहा था रेन की लास्ट वाला पार्ट जो था दैट वाज नॉट विजिबल. सो इन दैट लास्ट क्वेश्चन, सॉरी, व्हिच वी डिड यस्टरडे, व्हाट वी डिड, वी इक्वेटेड, वी फाउंड कर्व सरफेस एरिया ऑफ द कोन, और वो कोन किससे बना था, टार्पलिन से, व्हिच वाज रेक्टेंगुलर. यस और नो? तो जो रेक्टेंगुलर टार्पोलिन था उसको हमने घुमा के कोन बनाया है, तो उसका कर्व सरफेस एरिया इज इक्वल टू एरिया ऑफ रेक्टेंगल, दैट इज एल इनटू बी. फाइन, सो दीज वर द लास्ट स्टेप्स. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6. अरे ये कल लिखवाया था बच्चे, अब देखो आपने लिखा नहीं एक्स्ट्रा लेंथ, फिर टोटल लेंथ. The slant height and base diameter of a conical tomb are 25 meter and 14 meter. Find the cost of whitewashing its curved surface area at the rate of rupees 210 per 100 meter square. Now what is given? अब देखो पहले slant height लिखा है, तो पहले वाली value is equal to slant height. Write down. L 25 meter. Diameter so curved surface area, curved surface area of conical tomb is pi r l. And yes, कल मैंने बोला था fifth question 3.14 लेके करने को, कर लिया था, नहीं किया था तो कर लेना. मीटर स्क्वायर. नाउ कॉस्ट ऑफ 100 मीटर स्क्वायर, व्हाट इज गिवन, वी हैव बीन गिवन कॉस्ट ऑफ 100 मीटर स्क्वायर is rupees 210, cost of 1 meter square is 210 by 100, and cost of 550 55 into 21 was so simple. Just here you need to pay attention that now you have been given the cost of 100 meter square. Done. किसको नहीं दिख रहा? उधर हो जा थोड़ा सा. Quickly note down. Now next question number 7.
A joker's cap is in the form of a right circular cone of base radius 7 and height 24 centimeter. Find the area of the sheet required to make 10 such caps. It is very easy, beta. Now here in this question, what is given? R and H. R and H is given. Let's do. Radius is, height is 24 centimeter. Now, L square is H square plus R square. Confuse नहीं होना, उल्टा पुल्टा नहीं लिख देना. अगर confusion हो तो figure बना लो. This is slant height, this is H, this is R. Always the slant height is this slanting line, right? So L square is H square plus R square. 24 square plus 7 square. या ऐसे सीधा square root. जैसे मर्जी कर सकते हो. It is your wish either to put the square root in the beginning or at the last. So now, curved surface area of one cap is pi r l. Pi की value given है. Okay. 22/7, radius 7, l 20. 7 cancel. Now curved surface area of 10 caps. Very easy. Now in this question, about what thing you have to be careful about, that H is given, not L. Note down quickly. मैं कुछ कह रही हूँ, मैं तो सोच रही हूँ किसको पकड़ूँ. तू मेरे कॉर्नर्स बना दे, मैं तेरे को सैंपल दे दूंगी. ठीक है, डन. अच्छे होने चाहिए. मैं आपको, मेरे को पता है मैंने कैसे बनवाने हैं. आई विल गिव यू द सैंपल. क्राफ्ट में बनाने हैं, उबर 3D. सारी क्लास में बोल रही हूँ. Done. Next question number 8. देखिए बेटा, a bus stop is barricaded from the remaining part of the road by using 50 hollow cones made of recycled cardboard. देखें कभी cones barricade करने के लिए लगाए हुए हैं रोड पे. cones लगा देते हैं ऐसे प्लास्टिक वाले कलरफुल. ये एरिया अलग है. बैरिकेड करना मतलब सेपरेट करना. ऑरेंज कलर के है ना, फ्लोरोसेंट कलर के भी होते हैं. Each cone has a base diameter of 40 centimeter and height 1 meter. If the outer side of each of the cone is to be painted and the cost of painting is rupees 12 per meter square, what will be the cost of painting all these cones? Now how many cones are there? We have to paint its outer surface. Iske outer surface ko paint karna hai, iska matlab humne kis cheez ko paint karna hai? Curved surface area. सेपरेट करना. बस स्टॉप है उस, मतलब एक बस स्टॉप को 50 कोन्स के साथ ऐसे लगा दिए और कि वो अलग है एरिया, वो दूसरा. समझ नहीं बात. कभी सड़क पे लगे देखे नहीं कोन? कोई कंस्ट्रक्शन चल रही होती है तो वो कोन्स लगा देते हैं कि
रिस्ट्रिक्टेड एरिया। इट्स ओके अरविंद बेटा, योग समझ आ गई तुझे? ठीक है, श्योर। सो नाउ हियर वी विल फाइंड फर्स्ट ऑफ ऑल द कर्व सरफेस एरिया ऑफ वन कोन, देन वी विल मल्टीप्लाई इट विद 50, देन वी हैव टू फाइंड द कॉस्ट, कि कितनी कॉस्ट है। सो फॉर दिस राइट डाउन, टेल मी द रेडियस। हाइट एंड कॉस्ट इज गिवन एज पर, हाँ डायमीटर 40, एज द कॉस्ट इज गिवन रुपीज 12 पर मीटर स्क्वेयर। सो बेटा यू विल बी चेंजिंग द यूनिट्स इनटू मीटर। हाइट इज 1 मीटर, L square is 0.2 का square, 0.2 into 0.2, 2 2's are 4, decimal के बाद दो digits, so we will write 0, it will be 0.0. So L square is 1.04 and L is square root of 1.04, and in the question it is given that 1.02 is equal to 1.04 square root is equal to 1.0. ठीक है, जरूरी नहीं given आए, नहीं ये देखो, अगर मान लो हमने इसको सॉल्व करना है, 1.04 क्या होता है, 104/100, देख लो बच्चे ये गिवन नहीं होता हमेशा, 100 का स्क्वायर रूट 10, लुक हियर ऑन द बोर्ड, 1.04 मींस 104/100, 100 का स्क्वायर रूट 10 बाहर आ जाएगा, ये बात समझ में आ गई सबको। अब 104, 1 1s are, ये पेयर नीचे 1 का डबल 2, नाउ 004 मीन्स 4 ओनली, सो 2 के साथ अगर 1 लगाएंगे 21 बन जाएगा, सो 0 लगाएंगे, 2 0s are 0, नाउ वी डोंट हैव एनीथिंग टू ब्रिंग डाउन, सो वी विल पुट द 0 0, बट डेसिमल 10.10 का डबल 22, वन टू के साथ तो 404 आ जाएगा, 1 के साथ, अच्छा इसमें पता क्या होगा, ये 1 लगाओगे ये आ जाएगा आपके पास 199, फिर 0 लेना पड़ेगा, इसका डबल 202, अब आएगा ग्रेटर देन 5, यहां ग्रेटर देन 5 वैल्यू आ जाएगी, मान लो 6 आती है, फिर वो इधर कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। इज माय पॉइंट क्लियर? नहीं, नॉट क्लियर, बिकॉज यू डोंट रिमेंबर द लॉन्ग डिवीजन, ये यहां तक समझ आ गया सबको, 101 का डबल 202 ये समझ आ गया। अब हमने 202 के साथ कोई नंबर लगाना है, 5 देखो, such that the number is, और उसी के साथ मल्टीप्लाई करना है, such that the number is smaller than 1990,
नाइन से, मीन्स इसके साथ नाइन लगाया, यहां भी नाइन, वी गेट 18261, व्हाटएवर द रिमाइंडर इज, व्हाटएवर द रिमाइंडर इज, इट मीन्स द स्क्वायर रूट ऑफ 104 इज अप्रोक्सीमेटली 10.19. इट इज ग्रेटर देन 9, तो ये शिफ्ट हो गया, इट बिकम्स अप्रोक्सीमेटली 10.2. डिनोमिनेटर में 10 था, तो इट बिकम्स 1.0. ठीक है, ऐसे स्क्वायर रूट निकालना है, लॉन्ग डिवीजन से स्क्वायर रूट निकालना आना चाहिए. वैसे ये आपको गिवन है तो आप सीधा लर्न भी कर सकते हो. ठीक है, मान लो ऐसा आता है स्क्वायर रूट ऑफ 1.04, आपने क्वेश्चन किया, आपको लर्न है, तो आप सीधा लिख दो, हमें उसके सॉल्यूशन की जरूरत नहीं है. दैट द स्क्वायर रूट ऑफ 1.05 भी बेटा अप्रोक्सीमेटली इसी के बराबर होता है, तो 1.02 लिख दे तो तेरा अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा. ऐसे आने को कुछ भी आ सकता है, बट आउट ऑफ द वे कुछ नहीं ऐसे आएगा ना. अगर कोई रूट आता है जैसे मान लो, उसके अप्रोक्सीमेट वैल्यू हम निकाल सकते हैं. एड है, आपको लॉन्ग डिवीजन भी सिखा दिया मैंने, जबकि ये सारे आपने एट्थ में किए हुए हैं इन इन प्रॉपर डिटेल में. अब पता नहीं कितनी पढ़ाई की है ऑनलाइन, वो आप ही जानो, हमारे पास तो रिजल्ट अच्छा ही था. सो एल इज 1.02. नाउ कर्व्ड सरफेस रिक्वायर्ड एरिया टू पेंट वन कोन इज कर्व्ड सरफेस एरिया दैट इज पाई आर एल. खाली होता है वो, क्या पेंट करेगा उसमें, कर्व्ड ही होता है बेटे, बॉटम से पेंट नहीं होता वो, बॉटम में होता ही नहीं, वो होलो होता है, खाली होता है ना, जैसे बर्थडे कैप है समझ ले तू, या कोन है, फनल समझ ले, है ना, फनल तो वो भी एक एग्जांपल होती है, या तो बर्थडे कैप समझ ले, या सिंपल जो कोन होता है हमारा, उसको जब तुमने पेंट करना है तो नीचे से नहीं किया, सिर्फ साइड से ही किया, और जो तू कह रहा है ना नीचे वाला बेस, उसको नहीं करना, लिखा हुआ है कि कर्व सरफेस एरिया करना. नाउ हियर इट इज मेंशन दैट यू हैव टू टेक द वैल्यू ऑफ पाई 3.14, रेडियस 0.2, एल 1.02. इसको कैलकुलेट करो. हाँ, 0.64 करो जरा मल्टीप्लाई. Now cost of painting. ठीक है, कर दो चाहे ना करो.
कशन खूब बातें हो रही है, एंजॉय कर रहे हो मैथ्स का पीरियड, है ना? हम कॉपी कंप्लीट कर रहे हैं, हम बातें कर रहे हैं, हम एंजॉय कर रहे हैं। मेंटल है और इतनी पोनी मैम ने बोला नहीं आपको कि इट इज नॉट अलाउड, बस में कर लेती खुद से। अच्छा पापा छोड़ने हैं, लेट क्यों हो गई? योग यू आर नॉट सपोज टू स्पीक लाइक दिस। ऑल राइट क्विकली नोट डाउन, वंशिका मुझे टाइम पे काम देना, डिच मत करना। Now next exercise is about the sphere. Sphere, you know what is a sphere? What is the difference between a sphere and a circle? Yes, sphere is 3D object, circle is 2D object. Sphere has a volume. Volume means like we have a ball. ठीक है, ball is the 3D figure. Ball में क्या होता है? Air होती है। हम बॉल को किसी चीज से फिल भी कर सकते हैं टू मेक इट हैवी, राइट? सो द 3D फिगर्स आर दोस फिगर्स व्हिच हैज सर्टेन वॉल्यूम, राइट? सो नाउ अगेन ओपन दैट पेज वेयर यू हैव रिटन ऑल द फॉर्मूलास। हरी आप राइट डाउन बच्चे, स्फीयर फिगर्स के नीचे लिखो स्फीयर। आप उस पेज कहाँ है वो तुम्हारी नोटबुक जहाँ तुमने सारे फॉर्मूलाज लिखे हैं? आई वॉन्ट वन फुल पेज वेयर यू हैव रिटन ऑल द फॉर्मूलाज, देन यू विल गिव नोटबुक फॉर चेकिंग। ओके, स्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया फोर पाई आर स्क्वेयर, बताती हूँ एक मिनट रुको, हेमिस्फीयर का होता है। हाँ जी बेटा सुनो, जो स्फीयर है इसका इसका एक ही एरिया है। देखो कर्व्ड का मतलब होता है साइड वाला पार्ट, और जो स्फीयर होती है हमारी बॉल होती है उसका कोई भी ऐसे पर्टिकुलर कर्व्ड नहीं होता, पूरा ही कर्व्ड है, पूरा ही टोटल है। तो स्फीयर में हमारे पास क्या होता है? एक ही फॉर्मूला, दैट इज टोटल सरफेस एरिया। उसको कर्व सरफेस एरिया कभी ऐसे क्वेश्चन नहीं आता, फाइंड द कर्व सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर। स्फीयर का एक ही एरिया होता है, दैट इज 4πr², दिस इज अ स्फीयर। अब हमारे पास होता है बेटा हाफ ऑफ द स्फीयर इज हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर का कर्व सरफेस एरिया होता है, ये देखो स्फीयर का टोटल 4πr², उसका हाफ ये कर्व्ड है। जैसे हमारा बाउल हो गया, उसका इसको अगर हमने पेंट करना है बाउल को, इसका मतलब वी हैव टू पेंट अ हेमिस्फीयर। कर्व सरफेस एरिया ऑफ द हेमिस्फीयर दैट इज 2πr² एंड द टोटल सरफेस एरिया कैसे, ये 2πr² प्लस एरिया ऑफ दिस सर्कल। घर पे क्यों नहीं बैठते? जिसकी रहता है धरनूर, क्या पूछ रहा था? कुछ रबिश ही पूछ रहा होगा। पढ़ना तो है नहीं, इकट्ठे बैठ जाते हो, मास्क पहना हुआ है, बस नोट करते हैं ऐसे ही सीधा, थोड़ा बहुत नोट कर लिया, सब दिमाग खूब बंद है हमारा। चुप कर जा, मार खा लेगा मेरे से। कहाँ? हाँ, स्फीयर का बेटा एक ही होता है क्योंकि जो कर्व्ड है वही उसका टोटल है। टोटल में हम क्या करते हैं, कर्व प्लस टॉप प्लस बॉटम,
स्फीयर में कुछ टॉप और बॉटम नहीं है, वो सारा ही कर्व्ड है, ठीक है। सो हेमी स्फीयर का होता है ये 2πr² प्लस एरिया ऑफ द टॉप दैट इज सर्कुलर, 2πr² प्लस πr² इज 3πr, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ एक्सरसाइज 13.4, फाइंड द सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, करो फर्स्ट पार्ट। नाउ फॉर स्फीयर वी नीड रेडियस, बताइए, बोलो आंसर। इसकी कटिंग ऐसे हो सकती है 7, so what we are left with 22 × 3 × 21, point कहाँ से आए फिर? मेरा तो यह है 1386, see the answer at the back. तो गलत है, आई हैव डन द कैलकुलेशन, सी सो सेकंड थर्ड पार्ट वी आर नॉट सपोज टू डू, सिंपल ही है। देन सेकेंड क्वेश्चन भी बेटा सिंपल है, डायमीटर गिवन है, उसे रेडियस निकालोगे फिर सरफेस एरिया ऑफ अ स्फीयर, छोड़ो ठीक है, ये सिंपल है, इसको करने की ध्यान जरूरत नहीं है, मींस प्रैक्टिस में कर सकते हो। बस आपने इसमें ये ध्यान रखना है दैट इन ऑर्डर टू फाइंड द सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर यू वांट रेडियस एंड यू हैव टू रीड केयरफुली व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन, रेडियस और डायमीटर। अगर डायमीटर को रेडियस लेके लिख दिया फिर जीरो है, हाफ मार्क मिलेगा फॉर्मूले का। Now question number 3, find the total surface area of hemisphere of radius 10, करो, hurry up. Now here you have to use pi 3.14, total surface area of hemisphere is 3πr² Rest we'll discuss on Monday. Give my I don't know.